खांसी का शर्तिया इलाज, वो भी 3 दिनों में। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ आपकी शेफ रबीना। पुरानी से पुरानी खांसी 3 दिनों में ख़त्म हो जाएगी। रात को सोते वक्त 1 इंच अदरक का टुकड़ा लेकर आपने चबा चबा कर खाना है और उसके बाद आपने कोई चीज़ नहीं खानी, ना ही पीना है और आपने सो जाना है। 3 दिन मसलसल इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह शफा मिलेगी। अगर आपको मेरी ये रेमेडी अच्छी लगे तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अल्लाह पाक आपको सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखें, दुआओं में मुझे याद रखें। अल्लाह हाफिज़।